हे गाइस, वेलकम बैक टू न्यू मोमेंट बेबी केयर। कैसे हैं आप सब? एक बहुत ही अच्छी होम रेमेडी लेकर आई हूँ। सर्दी जैसे अभी आ चुकी है, कई कई जगह बहुत ज़्यादा सर्दी हो चुकी है। वैसे मुंबई में उतनी ज़्यादा सर्दी तो पड़ती नहीं है गाइस, लेकिन फिर भी मौसम बदलता है, सीजन चेंज होता है, तो घर घर पे सर्दी जुकाम खांसी छाती पे बलगम जमने जैसी चीज़ें होती रहती हैं। तो बहुत ही अच्छी होम रेमेडी में लेकर आई हूँ। चुटकी भर नमक से आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से बच्चों से लेकर बड़े तक की खांसी जुकाम सर्दी छाती पे जमे हुए बलगम को किस तरह से हमें दूर करना है। अगर बच्चा सो रहा है और आवाज़ आ रही है तो ये होम रेमेडी ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर मैंने एक छोटा स्पून जो है वो यहाँ पर मैंने सेंधा नमक लिया है। याद रखें, हमें सेंधा नमक लेना है, हमें नॉर्मल सॉल्ट का यूज़ नहीं करना है। जो हम उपवास में खाते हैं हमें वो नमक यूज़ करना है। यहाँ पर मैंने गाय का घी लिया है, ये घर का घी है, मैं घर पर ही बनाती हूँ। और अगर आपके पास नहीं है, अवेलेबल है, तो आप मार्केट का ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। और याद रखें कि हमें नॉर्मल सॉल्ट नहीं लेना है, बिकॉज नॉर्मल सॉल्ट जो होता है वो सेंधा नमक के अकॉर्डिंग थोड़ा थिक होता है और जो सेंधा नमक होता है वो थिन होता है। तो हमें सेंधा नमक ही लेना है और ये थोड़ा सा थिन होता है। तो चलिए फटाफट से कैसे बनाना है। यहाँ पर मैंने एक पैन रख लिया है, छोटा सा पैन, और गैस का जो फ्लेम है वो एकदम लो पे रखा है। शायद से आपको दिखाई भी नहीं दे रहा होगा बिकॉज ये बहुत ही लो है। एंड यहाँ पर पैन रखा है, पैन को बिल्कुल हल्का गरम करेंगे, ज़्यादा गरम नहीं करेंगे। और यहाँ पर हम ऐड कर देंगे अपना यहाँ पर ऐड कर देंगे हम घी। तो यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया घी। अब बिल्कुल घी जो है वो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा गर्म होने लगा है। तो अब इस स्टेज में हम यहाँ पर अपना जो है वो सेंधा नमक ऐड कर देंगे और जल्दी से हम स्पून से इसे मिक्स कर लेंगे। और ये प्रोसेस गाइस बहुत ही जल्दी जल्दी करना है ताकि जो है वो ये जले ना, इसमें हमें जलापन नहीं लाना है, बिल्कुल भी हमें इसे जलाना नहीं है। बिकॉज ये एक हम अच्छी होम रेमेडी बना रहे हैं तो इसका जो है वो हमें इसे जलाना नहीं है। इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और ये जो है हमारी होम रेमेडी बनके तैयार हो गई है। अब मैंने गैस बंद कर दिया है और इसे अब हम एक बाउल में जो है वो ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और ये पूरी तरह से जो है होम रेमेडी बन गई है। तो यहाँ पर मैंने इसे एक बाउल पे निकाल लिया है। गाइस ये बन गई है और इसे ठंडा होने के बाद ही अप्लाई करना है, गरम में बिल्कुल भी नहीं करना है, गुनगुने में भी नहीं करना है। बिकॉज बच्चों की जो स्किन होती है बहुत सेंसिटिव होती है और हम बड़ों की भी किसी लोगों की स्किन जो बहुत ही वो है सेंसिटिव होती है। इसे पूरा रूम टेम्परेचर में आने के बाद अप्लाई करना है। यहाँ पर एक बात क्लियर कर दूँ कि इस होम रेमेडी को बिल्कुल न्यूबॉर्न बेबी के साथ अप्लाई ना करें गाइस, बिकॉज बहुत ही सेंसिटिव होते हैं। 3 महीने से ऊपर के बच्चों को हम बिल्कुल लगा सकते हैं, उसके बैक में लगा सकते हैं, उसके चेस्ट पे लगा सकते हैं, तलवे में लगा सकते हैं। और इसे नाइट के समय पर लगाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा ताकि नाइट के समय बच्चा ब्लैंकेट ओढ़ के सोता है तो सुला सकते हैं, तो हीट जनरेट होगी तो जो बलगम जमा होगा छाती पे वो धीरे धीरे मेल्ट हो जाएगा और वो पोटी के थ्रू निकल जाएगा। तो ये बहुत अच्छी होम रेमेडी है बच्चों के लिए। और हम बड़े इसे इस तरह से बिल्कुल नॉर्मल तरीके से यूज़ करते हैं, जैसे हम विक्स लगाते हैं तो उस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं। हम बैक पे लगा सकते हैं, हम अपने चेस्ट पे लगा सकते हैं, पैरों के तलवे में लगा सकते हैं, अपने हाथों की हथेली में लगा सकते हैं। याद रखें छोटे बच्चों को गाइस हमें फेस में बिल्कुल अप्लाई नहीं करना है और हाथों पे भी इसे अप्लाई नहीं करना है। बिकॉज छोटे बच्चे जो होते हैं वो 3 महीने के ऊपर वो ज़रूर से अपना जो वो हाथ जो है वो फिंगर अपने मुंह पे लेते हैं। तो बिल्कुल छोटे बच्चों को हाथों पे नहीं लगाना है, बैक पे लगाना है, चेस्ट पे लगाना है और पैरों के तलवे लगाना है और उन्हें अच्छी तरह से कवर कर देना है। रात को सोते समय अगर लगाएंगे हम बड़े और हम बच्चे भी तो ये ज़्यादा ही असर करेगा। तो इस सर्दी जुकाम में इस होम रेमेडी को ज़रूर तैयार करें। अब ये पूरी तरह से ठंडा हो चुका है तो मैं दिखा देती हूँ एक छोटी सी क्लिप की मैं अपने बेबी को कैसे लगाती हूँ। और गाइज मैं बार बार कह रही हूँ बिल्कुल इसे ठंडा होने के बाद ही अप्लाई करें, चाहे बच्चा हो या बड़ा हो, बिकॉज स्किन जो होती है वो सेंसिटिव होती है। और छोटे बच्चों के हाथों पे बिल्कुल भी ना लगाएं बिकॉज बच्चे जो है वो हाथ मुँह पे ले लेते हैं। तो गाइज अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करेगा। अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। और अगर बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो गाइज प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर देगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक चिल देन टेक केयर, बाय बाय।